हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके इस YouTube चैनल नॉलेज नोर में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि किसी भी रेलवे स्टेशन के नाम का कोड कैसे डिसाइड किया जाता है और इसके क्या क्या रूल हैं। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप सभी लोगों को पता होगा कि हर रेलवे स्टेशन का एक कोड होता है, क्योंकि रेलवे स्टेशन के नाम बड़े बड़े भी होते हैं और इतने बड़े बड़े नाम को हर जगह मेंशन कर पाना पॉसिबल नहीं होगा। इसलिए हर स्टेशन के नाम की एक कोडिंग की गई है। दोस्तों, रेलवे स्टेशन के नाम की कोडिंग करने की कोई फिक्स प्रक्रिया नहीं है। आप लगभग जितने भी स्टेशन के नाम के कोड सुने होंगे वह वास्तव में अंग्रेजों के द्वारा आजादी के पहले से ही बनाए गए हैं, जिसकी कोडिंग इस तरह से की गई है कि उस पर्टिकुलर स्टेशन के नाम के बीच से कुछ अल्फाबेट को सेलेक्ट किया गया है, जिससे कि उस स्टेशन का नाम समझ में आ जाए और उसे आसानी से पहचाना जा सके। जैसे कि मुगल सराय, MGS, इलाहाबाद, ALD, हावड़ा, HWH, खड़गपुर, KGP। इसी तरह से ऐसे बहुत सारे स्टेशन हैं जिसकी कोड को आसानी से समझ सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्टेशन हैं जिसे समझना थोड़ा मुश्किल है, जैसे कि HX कुड्डापा, SBC बेंगलोर सिटी, PNBE पटना जंक्शन, KXH कपूरथला। दोस्तों, इन सभी स्टेशनों में लेटर X और Q से कोडिंग की गई है। हर एक कोड की अपनी एक स्टोरी है। लेटर QXZ का यूज किसी स्टेशन के कोड में तब किया जाता है जब एक स्टेशन के कोड को समान नाम से किसी अन्य स्टेशन के कोड के लिए यूज किया गया हो, तब ऐसे स्टेशन के कोड में QXZ लेटर का यूज किया जाता है। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे कोड हैं जो उन जगहों के अंग्रेजों द्वारा किए जाने वाले प्रोनाउंसिएशन के आधार पर रखे गए हैं, जैसे कि JUC, जिसे अंग्रेज लोग जुलंधर सिटी बोलते थे, जो कि अभी जालंधर बोला जाता है। UMB उम्बाला, जो कि अब अम्बाला है। दोस्तों, कुछ कोड जैसे कि PNBE, SBC की एक अलग ही कहानी है। PNBE कोड पटना बांकीपुर से बनाया गया है। बांकीपुर वह एरिया है जहां यह स्टेशन स्थित है। इसी तरह से SBC बेंगलोर शहर के सेरिंगपत्तनम से बनाया गया है। कुछ स्टेशन के कोड उनके पुराने नाम के आधार पर रखे गए हैं, जैसे कि BZA, जिसका मतलब बेजावाड़ा था, जिसे अभी विजयवाड़ा के नाम से जाना जाता है। तो वर्तमान में अप्रोक्स 9487 रेलवे स्टेशन है, जिसमें 232 ऐसे रेलवे स्टेशन हैं जिनके नाम और कोड सेम हैं। 188 रेलवे स्टेशन ऐसे हैं जिनके नाम और कोड में सिर्फ 1 लेटर का गैप है। इस तरह से इस वीडियो में आपने जाना कि रेलवे स्टेशन के नाम का कोई कोड किस तरह से डिसाइड किया गया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।